ये करीम सल्लम ने हमें आपको ये सिखाया है कि भाई जिस जिंदगी के जिस मरहले में हो अल्लाह से कुछ ना कुछ मांगो ये जो मशनूना है ना सुबह को उठ के ये मांगो और बैतुलखला जाओ तो ये मांगो और वहां से निकलो तो ये मांगो मदरसे में मस्जिद में जाओ तो ये मांगो रास्ते में ये मांगते चले जाओ ये दुआ का जौक़ पैदा करना मकसद और जब ये पैदा हो जाता है तो फिर आदमी का दिल वो हर वक्त कुछ ना कुछ मांग रहा होता है अल्लाह ताला से जब ये दिल लग जाता है अल्लाह ताला की तरफ तो चाहे जबान से कुछ भी कह रहा हो बंदा किसी भी मशगले में मशगूल हो लेकिन दिल उसका मुतवज्जे होगा अल्लाह तबारक तआला से मांगने के लिए। अल्लाह तक पहुंचने का बेहतरीन आसान तरीन मुख्तसर तरीन रास्ता है कसरत दुआ तो इसलिए कुरान करीम ने दुआएं सिखाई है या नबीय करीम सर आलम ने जो मांगी है या उनके तालीम तालीम दी है उनको पढ़ना ये इसलिए है ताकि कुछ कुछ का जौक पैदा हो दुआ करने का जौक पैदा हो अब जिसको जोक़ हो जाता है तो वो हर लम्हे अपने हर काम में अल्लाह ताला से रुजू करता है हज़रत की मरम्मत माना था रहूँ कि ये बात मैंने हजरत अपने शेख से न जाने कितनी बरा बार सुनी कि जब कोई अल्लाह का बंदा मुझसे ये कहता है कि मुझे आपसे एक बात पूछनी है पर मैं कभी तकल्लुफ नहीं होता कि एक लम्हे के लिए दिल ही दिल में अल्लाह ताला से मांगता हूं अल्लाह पता नहीं क्या सवाल कर लेगा तो अल्लाह मुझे इसका सही जवाब दिल में डाल दीजिए तो अपने हर कदम पर इंसान जो है वह हाजत का बुलंदा है हाजतों का हर दम उसको कोई ना कोई हाजत दरपेश तो जब बंदा इस बात का आदि और खूगर बन जाए कि जो हाजत भी होगी मैं अल्लाह ताला की तरफ रुजू करके उससे मांगूंगा या अल्लाह मेरी हाजत पूरी कर दे कोई कशमकश होगी ये करूं या ये, ये करूं तो अल्लाह जल्ला जलालू की तरफ मतवजह होकर कहेगा अल्लाह इसमें जो बात सही हो वो दिल में डाल दीजिए अल्लाह हजूर अकदर एक तो इस्तखारा होता है ना वो इस्तखारे मशनूना है दो रकत पढ़ो दो रकत पढ़ के फिर इसतखारे की जो दुआ है वो पढ़ो इसमें कम से कम पाँच दस मिनट लग जाते हैं अगर आदमी बकरखारा करबान जाइए नबी या करीब सरवे आलम के उन्होंने हमें आपने ऐसा तरीका बता दिया कि जब कभी कशमकश हो किसी मामले में चलो यही कह दो अल्लाह खिर ली बख्तर ली अल्लाह खिर ली बख्तर ली बस लंबे चौड़े इस्तारे की भी अगर कभी अगर मौका नहीं है वक्त नहीं है तो इतना कह दो अल्लाह खिर ली बख्तर ली लिहाजा आप मेरे लिए पसंद कर दीजिए दो रास्तों में से जो मेरे सामने है जो रास्ता मेरे हक में बेहतर हो वो आप खुद पसंद कर दीजिए और उसी को मुकद्दर भी कर दीजिए कि मैं करूं तो वही करूं करके देखो यह काम रोजाना इंसान को कोई ना कोई कश्मकश पेश आती है कोई ना कोई कश्मकश पेश अभी मैं तकाजा हो रहा है कि खाना खाऊं पहले या सबक पढूं, समझे या करूं, मतला करूँ क्या दो्लाखिरली वी फिर जो होगा वो इन तुम्हारे हक हाँ में बेहतर होगा तो जब आदि बन जाता है बंजा दुआ करने का तो उस हर लम्हे उसका ताल्लुक अल्लाह जला जलासे कायम रहता है इसलिए मैंने ये सिलसिला शुरू कर रखा है अल्लाह ताला इसका फ़ायदा पहुँचा दे हम सबको